हेलो व्यूवर्स, आज की वीडियो है उन लड़कियों और लड़कों के लिए जिनके बाल ख़राब हो चुके हैं और वो अपने बालों को बिल्कुल बिगाड़ चुके हैं, डैमेज कर चुके हैं। तो वो चाहते हैं हमारे बाल वापस से वैसा का वैसा शाइन आए और जो डैमेज हो चुके हैं वो रिपेयर हो जाए। तो उसके लिए हमारे पास बहुत अच्छी प्रोडक्ट है। आप जैसा कि जानते हैं, कॉस्मेटिक्स में जो भी नई चीज़ें होती है उनका रिव्यू सबसे पहले मैं देता हूँ। तो अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल के आइकन को भी प्रेस कर लें ताकि आने वाली वीडियो आपके पास पहुंचे और आप वॉच करें। तो व्यूवर्स, आज हम रिव्यू देने वाले हैं एक हेयर सीरम जो कि बालों पे अप्लाई किया जाता है, जिसकी एप्लीकेशन बालों पे होती है और एप्लीकेशन उसकी बहुत इजी होती है। और व्यूवर्स, ये है वाईसी का हेयर सीरम। तो इससे आपको फ़ायदा ये होगा कि अगर आपके हेयर्स डैमेज हो चुके हैं या आपके हेयर बहुत ज़्यादा ख़राब हो रहे हैं और रुखी से हो गए हैं, तो ये सीरम आप जो है ना अपने बालों पे अप्लाई करते हैं। तो व्यूवर्स, इस सीरम से आपको फ़ायदा ये होगा कि अगर आप धूप पे काम करते हैं, तो या बहुत ज़्यादा धूप पे काम करते हैं, बाहर धूप पे निकलते हैं, आप कॉलेज में जाते हैं, स्कूल में जाते हैं, काफ़ी गर्ल्स स्कूल में जाती हैं, कॉलेज में जाते हैं धूप पे, तो ज़ाहिर सी बात है जाना होता है। तो वो इस तरह इस सीरम को अप्लाई कर सकते हैं। इसकी एप्लीकेशन मैं आपको बता देता हूँ कैसे होती है, बाकी मैं आपको इसको करीब से दिखा देता हूँ मुझे क्या चीज़ है। तो व्यूवर्स, इसके ऊपर मेंशन कर रखा है सनफ्लावर एक्सट्रैक्ट। तो इसके अंदर सूरजमुखी का निचोड़ है जो कि बालों के लिए बहुत अच्छी चीज़ है। व्यूवर्स, वाईसी बहुत अच्छी ब्रांड है। मैं काफ़ी सारी वाईसी की प्रोडक्ट्स का रिव्यू दे चुका हूँ और आप उसको देख लें। इसके अलावा वाईसी की पिछले दफ़ा मैंने एक वीडियो अपलोड की थी, वो भी आप देख सकते हैं। तो व्यूवर्स, ये है वाईसी हेयर सीरम, येलो कलर की, गोल्डन येलो कलर की कुछ डिबिया और येलो कलर का इसके अंदर है सीरम। तो ये देखिए, मैं आपको करीब से दिखाता हूँ। ये कुछ इस तरह से है, ये देखें व्यूवर्स। ओके, तो व्यूवर्स, ये सनफ्लावर एक्सट्रैक्ट और यूवी प्रोटेक्शन के साथ है, जो कि आपके बाल धूप पे जितने ज़्यादा ख़राब हो रहे हैं और जितना आप उनको डैमेज कर चुके हैं, इस चीज़ को आप अप्लाई करते हैं तो आपके बाल जो हैं, आपके हेयर्स वो रिपेयर हो सकते हैं। ओके, जो लोग, जो लड़कियां, जो लड़के स्कूल, कॉलेज, यूनिवर्सिटी या किसी जॉब पर जाते हैं, तो जाहिर सी बात है जो लोग गाड़ी में जाते हैं उनको तो धूप का कोई ख़ास असर नहीं होता बालों पे। जो लोग चल के जाते हैं उनके बालों पे धूप पड़ती है तो वो बालों को डैमेज करती है। और इसकी जब आप एक लेयर बना देंगे, आप ऑयल से स्प्रे करेंगे तो आपके बालों पे एक लेयर बन जाती है। तो यूँ समझ लीजिए सन ब्लॉक टाइप है। जैसे एक सन ब्लॉक की एप्लीकेशन की जाती है फेस के ऊपर, तो उस पे है जो धूप के जो बुरे असरात होते हैं ना, उससे आप उसको बचा सकते हैं। तो ये कुछ वैसा ही सीन है। इसको भी आप फेस पे बालों पे अप्लाई करते हैं तो जो धूप के बुरे असरात बालों पे पड़ते हैं और बाल ख़राब होते हैं, तो इससे आप उसको ना बचा सकते हैं। तो आपको ये मिलेगा कहाँ से? आपको किसी भी अच्छे कॉस्मेटिक स्टोर से मिल जाएगा और इसका आपको एक पीस 450 में मिलेगा। तो व्यूवर्स, आपको मैं एक और बात बताता चलो, सुपर ब्यूटी हर्बल क्रीम की वीडियो का लिंक मांगा मुझे काफ़ी लोगों ने कमेंट्स में। तो आप लिखें सुपर ब्यूटी अतीक, यूट्यूब में सर्च करें सुपर ब्यूटी अतीक। ओके, तो आपको वो वीडियो मिल जाएगी। आपको ये उसका थंबनेल नज़र आ रहा है, ये भी आप देख लें। इस वीडियो को आप वॉच कर लीजिएगा, जिसकी बहुत अच्छी सेल जा रही है मेरे पास और काफ़ी कस्टमर मेरे पास इसके हैं। अब पाकिस्तान में भी, आउट ऑफ कंट्री में भी इसकी सेल बहुत अच्छी जा रही है। ओके, तो व्यूवर्स, ये रहा जी वाईसी का सीरम जिसका आज हम रिव्यू कर रहे हैं। तो वाईसी बहुत अच्छी प्रोडक्ट, इनकी काफ़ी अच्छी प्रोडक्ट्स होती हैं। ये आप साइड पे इन्होंने मेंशन कर रखा है, इस तरह के बाल आपके हो जाएंगे। अगर आपको इस तरह के बाल चाहिए, इस तरह के हेयर्स चाहिए, तो आप इसको जो है ना अप्लाई कर सकते हैं। ये देखें, ये बिफ़ोर, पहले अगर आपके हेयर्स इस तरह के हैं तो आफ्टर यूज़ आप इस तरह के हेयर्स जो है ना कर सकते हैं। ओके, तो अगर बात कर लीजिए इसके वेट की, तो ये 45 ml में है इसकी बॉटल। बाकी ये है कि ये सूरजमुखी का निचोड़ है, तो वो बालों के लिए वैसे भी बहुत बेस्ट होता है, बालों को सिल्की करने के लिए, नेचुरल फील लाने के लिए। और उसके अलावा जो है ना, वाईसी की काफ़ी प्रोडक्ट्स मैंने यूज़ भी की हैं खुद भी। इनकी प्रोडक्ट्स माशाल्लाह अच्छी होती हैं। तो अगर कर ली जाए इनकी पैकिंग की बात, तो आउट क्लास इसकी पैकिंग है। ये देखें, आप देख सकते हैं, मैं आपको खोल के दिखाता हूँ। तो ऊपर ऊपर देखें, ये न्यू फार्मूला इसका, ये देखें। ओके, और ये सनफ्लावर एक्सट्रैक्ट, ये इसका सूरजमुखी का निचोड़। ओके, और यूवी प्रोटेक्शन के साथ है। इंशाल्लाह आप इसको यूज़ करें और मुझे कमेंट्स दीजिएगा। ये इसके अंदर जनाब ऑयल है येलो कलर में बिल्कुल, ये देखें, मैं आपको दिखाता हूँ। इसके ऊपर पंप लगा हुआ होता है स्प्रे टाइप, तो आप इसको जो ना
हेयर्स के जड़ में ना आप इसका स्प्रे करेंगे। बालों को ना स्टेप बाय स्टेप जो इसका स्प्रे करना है, स्टेप बाय स्टेप, मतलब एक लेयर ले ली बालों की, इतनी लेयर ले ली, यहाँ पे स्प्रे कर लिया, फिर दूसरी लेयर ले ली, यहाँ पे स्प्रे कर लिया, फिर तीसरी लेयर ले ली, फिर उसको स्प्रे कर लिया। ऐसे ही आपने स्प्रे करना है बालों के। और आपको जो स्प्रे है ये बालों की तह तक जाना चाहिए। समझ रहे हैं मेरी बात को? तो इंशाल्लाह आप इसको यूज़ करेंगे तो आपके बालों पे जो धूप का गलत असर आता है, धूप के जो बैड इफ़ेक्ट्स होते हैं, तो उससे आपको कंट्रोल करेगा और आपके बाल शाइनी और नेचुरल फील होंगे इसके यूज़ करने के बाद। मैं आपको दिखाता हूँ, ये देखें व्यूवर्स, ये देखें, ये देखें, बिल्कुल थिक है। और इसको आप लगाएंगे, इसकी फ्रेगरेंस की बात कर लें तो फ्रेगरेंस बहुत प्यारी है इसकी, ये देखें। ओके, मैं आपको फिर से दिखा देता हूँ, ये देखें व्यूवर्स, ये देखें कुछ इस तरीके से। ओके, ये देखें इस तरीके से है कुछ व्यूवर्स। बाहर हाल चीज़ अच्छी है, इंशाल्लाह आप यूज़ करेंगे, आप मुझे अच्छे लफ्ज़ों में याद करेंगे व्यूवर्स। तो कर लीजिए इसकी प्राइस की बात, तो इसकी प्राइस है 450, 450 रुपये। और इसमें नेक्स्ट जो हमारी प्रोडक्ट होगी वो YC की ही होगी। तो व्यूवर्स उम्मीद करता हूँ आपको मेरी वीडियो अच्छी लगेगी, और अगर मेरी वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, कमेंट्स में बताएं, किसी बात की समझ ना आई तो कमेंट्स में पूछ सकते हैं, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें वीडियो पर। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। तो व्यूवर्स इसी के साथ मिलता है किसी नेक्स्ट वीडियो पर, तब तक के लिए बाय बाय।